औषधांचे दर केंद्र सरकार नियंत्रित करत आहे कर्करोगाच्या उपचारांवरील औषधांच्या दरामध्ये ऐंशी टक्क्यांची घट झाल्याची माहिती केंद्रीय आरोग्यमंत्री जे पी नड्डा यांनी आज लोकसभेत प्रश्नोत्तराच्या दिली जनऔषधी योजनेमुळे नागरिकांना परवडणाऱ्या दरामध्ये औषध उपलब्ध होत आहे त्यामुळे रुग्णांची अठ्ठावीस हजार कोटी रुपयांची बचत झाली आहे असं म्हणाले बारह हजार सहाशे ये ही जन औषधि केन्द्र है दोन हजार सत्तावीस पर्यत य तीन वर्ष हि केन्द्र पंचवीस हजार किसी जी अहिति नड्डा जन औषधि के कार्यक्रम में बड़ी मात्रा में ड्रग्स को जो जेनरिक ड्रग्स के रूप में हम सेल करते हैं और उसमें लगभग मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि बड़ी संख्या में हम उसमें नाइन हाँ, वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव ड्रग्स हैं और टू नाइन्टी थ्री सर्जिकल आइटम्स हैं और लगभग फिफ्टी टू एट्टी परसेंट लेस देन मार्केट प्राइस में हम वो दवाई और वो सर्जिकल आइटम्स खरीद सकते हैं और इसमें लगभग अभी तक अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए का पेशेंट को लाभ हुआ है ट्वेंटी एट थाउजेंड करोड़ का पेशेंट को लाभ हुआ है। और ये 12,600 जन औषधि केंद्र हैं और, है। और प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में ये तय हुआ है कि 2027 तक ये जन औषधि केंद्र 25,000 खोल दिए जाएंगे 25,000 खोल दिए जाएंगे आरोग अमृत योजने अंतर्गत आतापर्यंत पांच कोटी चौदह लाख रुग्णना सेवा दे दह कोटी मूल्या औषध ही वितरित कर यापूर्वी आज लोकसभेच कामकाज सुरू होता भारतीय नेमबाज स्वप्निल कुसाड़े न ऑलिम्पिक मध्य कंस्य पदक पटकाबल अभिनंदन कर दो हजार को श्री स्वप्निल कुसाले पेरिस ओलंपिक 2024 में 50 मीटर पुरुष राइफल स्पर्धा में कांस्य पदक जीतकर एक बड़ी उपलब्धि हासिल की है ये पेरिस ओलंपिक खेलों में भारत का तीसरा काश पदक है श्री कुशाले की उत्कृष्ट उपलब्धि राष्ट्रीय गौरव का विषय है मैं अपनी ओर से तथा पूरे सदन की ओर से स्वप्निल कुाले जी को हार्दिक बधाई देता हूं तथा ओलंपिक में भाग ले रहे भारतीय के दल को भी देता हूं लोकसभेमध्ये आज आर्थिक वर्ष दोन हजार चोवीस पंचवीसच्या आरोग्य आणि कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या अनुदान मागण्यांवरील उर्वरित चर्चा पुढे सुरू राहील ही चर्चा पूर्ण झाल्यावरती या मागण्या मंजूर करण्यासाठी मतदान होईल तसंच मत्स्यपालन पशुपालन आणि दुग्ध व्यवसाय मंत्रालयाच्या अनुदान मागण्यांवरील चर्चा देखील अपेक्षित आहे